जेसीबी जो होता है अपना बैकहो लोडर, उसमें कितने प्रकार का फिल्टर होता है? 5 प्रकार का होता है। 5 प्रकार का, वेरी गुड। मुझे बताएं कि बड़ा वाला जो टायर होता है बैकहो लोडर की, उसमें कितना हवा होता है? 40 से 45। 40 से 45, गुड। छोटे वाले टायर में 60 से 65 पॉइंट। 60 से 65 पॉइंट, बहुत बढ़िया, ठीक है। मुझे बताएं कि जो बॉकेट होता है अपना, बॉकेट कितना, उसकी लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है? 3 फीट लंबाई, 2.5 फीट चौड़ाई। 3 फीट लंबाई और 2.5 फीट चौड़ाई होती है, ठीक है। इसमें हमारा जो इंजन है, इंजन कितने सिलेंडर का होता है? अपना जो जेसीबी कंपनी की जो इंजन है वो कितने सिलेंडर की होती है? 4 सिलेंडर का सर। 4 सिलेंडर। कैसे मालूम करेंगे हम लोग? 4 नोजल होता है उसी। 4 नोजल से मालूम करेंगे। फ्रेंड, जब भी आपको पता लगाना होगा कि आपकी मशीन का जो इंजन है, कोई भी गाड़ी का, चाहे मोटरसाइकिल हो, 4 व्हीलर हो या कोई भी